वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा। एहसन जवेद वल्द जावेद इकबाल। एहसन बेटा आप रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका भी आज टेस्ट है और पहला ही टेस्ट है, ऐसा ही है ना बेटा? ठीक है, शाबाश। तैयारी है आपकी? जी सर। एक सवाल भी मैंने आपसे पूछना है। जी सर। आप मुझे बता दें कि ये जो डेस्कटॉप पर नीले रंग की पट्टी है, ये जो नीचे नज़र आ रही है, इसे क्या कहा जाता है? डेस्क बार। क्या चीज़? डेस्क बार। नहीं, डेस्क बार नहीं। आपने पढ़ी थी क्लास? मिसिंग हो गई थी सर क्लास। अच्छा, इसे कहा जाता है टास्क बार। आप ये क्लास, यस यस, इसे जो है वो कवर करें बेटा, दोबारा से कवर करें। ये तो बेसिक चीज़ें हैं हमारी। ठीक है, आप रेडी हैं तो फिर बैठे। शाबाश मेरा बेटा। चलें जी, देखते हैं। इसी को रीसेट कर लें जी। शाबाश। चलें जी वासफ बेटा, फोकस करें। देखते हैं कि इसमें हमारा अभी हमारा टूर्नामेंट भी शुरू हो रहा है बच्चों, ये भी तवज्जो रखें। ज़ाहिर है अब आपने टीम्स बना के भी खेलना है इसमें, तो परफॉर्मेंस बेहतर से बेहतर ही होनी चाहिए दिन ब दिन, फिर ही हम जो है वो कामयाब हो सकते हैं। वो लगे हुए हैं नोट्स बोर्ड, पढ़ें जाके आप बाहर, वहाँ वो सामने लगे हुए हैं सारे, उसके आप बोर्ड पढ़ लें एक दफ़ा। ग्रुप में आ गया, ठीक है, गुड। अच्छा अबू बकर, इसके अलावा भी कुछ नोट्स हैं नोट्स बोर्ड पे लगे हुए, टाइपिंग टूर्नामेंट के अलावा भी, वो भी आप लोगों को देख लेने चाहिए। कुछ जो है वो ऐसी चीज़ें जो हमने अनाउंस नहीं की ग्रुप वगैरह में, सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए ही हैं। हमारी पार्टीज़ वगैरह का जो है वो इसमें। हाँ हाँ, इसको आप जाते हुए रीड करना, सारी चीज़ें रीड कर देना। शाबाश एहसन जवेद, शाबाश बेटा। अभी ख़त्म होता है बोर्ड तो फिर देखते हैं। शाबाश, क्या स्कोर है? 43 30। हाँ 34 तो फिर यार कम ही है। 34 41 मिस्टेक्स और टाइम है जी 1 मिनट। आ जाए वासब, आ जाए बेटा, 1 मिनट 54 सेकंड। यार इम्प्रूवमेंट नहीं आई है एहसन जवेद बेटा। यहाँ पर पिछले स्कोर में आपके देख रहा था तो इस पर 30 है स्कोर, 31 है। ये है कि बस 1-2 स्टेप जो है वो इम्प्रूव हुए हैं, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन खैर नंबर अनाउंस करते हैं। नंबर इसके बनते हैं जी 15, 25 में से 15। यस बेटा, शाम वाली क्लास में तो बहुत तेज़ बच्चे हैं। 64 आई है एक बच्चे की जो है वो स्पीड, 60 से ऊपर बच्चे हैं। ठीक है, शाबाश। ठीक है जी, कंप्लीट हो गया है एहसन जवेद का टेस्ट।